अक्सर आपने देखा होगा कि हम जब ज़्यादा तीखा खा लेते हैं या ज़्यादा तेज़ी से बोलते हैं या ज़्यादा तेज़ी से खाना खा लेते हैं तो हमें हिचकी की परेशानी हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है, हमें हिचकी क्यों आती है? चलिए जानते हैं। हमारी छाती और हमारे पेट के बीच में एक मांसपेशी होती है, उसे डायाफ्राम बोलते हैं। डायाफ्राम का काम ये होता है कि वो फेफड़ों में हवा भरती है। जब हम ज़्यादा तीखा खाना खाते हैं या तेज़ी से खाते हैं या ज़्यादा हंसते हैं तब डायाफ्राम को नियंत्रण करने वाली नसों में हलचल सी हो जाती है। इसकी वजह से क्या होता है कि हमारे फेफड़ों में हवा तेज़ी से अंदर जाती है। इसकी वजह से हमें हिचकी की परेशानी उत्पन्न होती है। हिचकी एक आम समस्या है और हर किसी इंसान को हो सकती है।